हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय न्यू वीडियो में बने रहें। आज आप लोग को दिखाएंगे Realme 9i 5G अनबॉक्सिंग। ये देखिए Realme 9i 5G हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। ये देखिए, सबसे पहले हम कुछ कागजात दिखाएंगे आपको। ये देखिए, इसके बाद हम आपको इसकी कवर दिखाएंगे। ये देखिए, ये Realme 9i 5G का कवर है। इसके बाद आपको चार्जर का केबल दिखाएंगे। ये देखिए, इसके बाद हम आपको चार्जर दिखाएंगे जो कि 18 वाट का है। इसके बाद हम आपको फ़ोन दिखाएंगे। ये देखिए Realme 9i 5G फ़ोन। इसकी जो बैक ग्लास है वो काफ़ी स्मूथ एंड लाइटली है, जिसके कारण इस फ़ोन को देखने में एक खूबसूरत बनाता है। और यह फ़ोन का डिमांड जो है वो मार्केट में बहुत ही अधिक है। आइए इसको 360 डिग्री में समझते हैं, इस फ़ोन का क्या खासियत है। ये देखिए, ये फ़ोन को हम आपको 360 डिग्री में दिखा रहे हैं, जूम इन जूम आउट करके पूरे तरीके से इस फ़ोन को आपको आज दिखाएंगे। ये देखिए, ये फ़ोन का जो है वो बैक साइड है, जो कि स्पीकर है, ये चार्जर है और ये ईयरफोन का है। इसके बाद वीडियो में बने रहें, आपको कंटिन्यू दिखाएंगे 360 डिग्री में। ये देखिए, 360 डिग्री के एंगल में आपको हम दिखा रहे हैं कि ये जो है ये बटन है जो कि प्रिंट है और इसके साथ ही ये ऑन ऑफ का काम आता है। ठीक है, उसके बाद हम बने रहे वीडियो में आपको दिखा रहे हैं कि ये देखिए, ये जो बटन है वो वॉल्यूम प्लस और माइनस करने का है। वॉल्यूम आप बढ़ा सकते हैं और वॉल्यूम घटा सकते हैं। इसी बटन की सहायता से आप वॉल्यूम को घटा बढ़ा सकते हैं। और देख लीजिए, 360 डिग्री के एंगल में हम आपको बहुत कुछ दिखाने वाले हैं। ये देखिए, इसकी स्लाइड दिखाएंगे। जो पकड़ हम लोग पकड़ते हैं ना स्लाइड, वो काफ़ी जो है वो हल्का चौड़ा पट्टी की तरह, जिसके कारण ये फ़ोन को काफ़ी बेहद खूबसूरत बना देता है देखने में, जिसके कारण मार्केट में ये फ़ोन काफ़ी डिमांडेड है। आगे आपको इसके प्रोसेस की हर एक जानकारी आपको फ़ोटो के द्वारा प्राप्त कर दिया जाएगी। ये देखिए, फ़ोटो के द्वारा आपको